नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग आए थे हमारे ट्रैक्टर की फर्स्ट सर्विसिंग कराने। तो सोचा आप लोगों के लिए एक छोटा सा ब्लॉग शूट कर दिया जाए। तो बने रहें दोस्तों एंड तक इस ब्लॉग में और देखें कि ट्रैक्टर में किस किस चीज़ की सर्विसिंग की जाती है और कौन कौन सा सामान बदला जाता है। तो बने रहें एंड तक इस वीडियो में।